नमस्कार मैं नीटा भला पेशे से एक शिक्षक हूँ शिक्षा के शेत्र में कारे रहत हूँ लगबग 25 सालों से हाँ शौक्या तोर पर लिखती हूँ कहानिया कविताएं और बहुत कुछ सिरफ इतना है कि जो मन में आता है वो आप तक पहुचाने की कोशिश करती हूँ मैं हिंदी अंग्रेजी पंजाबी तीनों में लिखती हूँ तो पहले दो पंजाबी की कविताएं पढ़ूँगी और फिर हिंदी की बात करूँगी मा की बात आज पार बार करने को जी चाह रहा है एक चुप सौसुख माने आही सिखलाया सी तीयां उच्छियां आवाज नहीं कर दियां आहीं समझाया सी जे तु मैंनू गुडियां दे नाल कुछ होर भी दे देंदी ते मैं राती किद्रे भी आंदी जांदी जे मैं कैंदी उस कमरेच नहीं जाना तो कैंदी हाक है बंदियां तू सत फेरियां विच की होया जे उनने तेनू मार देता की होया जे उनने तेनू साड देता जे तू जे अजन्मी सी तेनू कोख विच मार देता जदो उस रोज मैं प्योधी शिकायत किती सी तू क्यासी ओंदी नहीं तेरी गलती सी तू क्यूं सिर्थे दुपट्टा नहीं रख दी हर विले वेडेच खुदक दी रेंदीयें हूं बस जीन्दी नहीं मर चुकियां मेरे अंदर दीती वेडी चाड़ चुकिये एम आये जे तू मेरे हिस्से दा दुद प्राणू ना देंदी मैं वी किसे दे जुल्मानू ना सेंदी कारदी देवियां कारदी देवियां मगर पगवान चुन नहीं सकदी सेवा कर सार्यां दी पर संस्कार चुन नहीं सकदी जे मैं चीका मार दी लुट दी जे तू मैंनू बोलना सिखा देंदी मैं वी चीका मार दी जदों लुट दी जे तू मैंनू बोलना सिखा देंदी सर फार देंदी जे कोई छुन्दा मैंनू जे तू मैंनू हकदार बना देंदी मैं भी दुरगा सी काली दा रूपां हां काली दा रूपां छाती से पैर तर मुंड हत्थ पड़ा देंदी कम्जोर दे नहीं सी मैं कम्जोर दे नहीं सी मेरी मैं पर तू बना दिता मैं कमजोर ते नहीं सी मेरी माए पर तू बना दिता तू मैंनू पथर बना दिता सौ सक आही सिखलाया सी तीयां उची आवाज नहीं कर दियां आही समझाया सी हम बाते करते हैं देवी की मंदिरों में देवी की स्थापना की लेकिन बस इतनी से इज़्जत के लिए दर्बदर की ठोकरे खाते हैं कुछ भी नहीं पाते हैं कि ऐसा क्यों एक शकायत इश्वर से कह लीजिए कि शायद मों पत्थर का हो गया है किन्नु सुनावा कौन सुनेगा मेरी किन्नु सुनावा कौन सुनेगा मेरी एक खुदा तो ते पत्थर हो गया है कौल चुकदा सी मेरी मरदानगी दे जना मेना जम दी ते तुकी करदा सारी मूर्तियां ते कपड़ा पादे ओ यारो आदमी हैवान हो चलिया है सारी मूर्तियां ते कपड़ा पादेओ यारों आदमी हुन हैवान हो चलिया हैं। जन्मी ते कोखिच मार दित्ती गई। अजन्मी ते कोखिच मार दित्ती गई। जिन्दी ते कौन पुछदासी। जे तो मेरा दुपटा खिच लिया। ते आप रूप तेरी विलुती जाएगी। ए खुदा तो ते पत्थर हो चलियाए। चन्द मुड़नू बड़न वाली तेरियां कंजकां खिलाएगा कौन। जेती यहाई न रहियां तेरेका रोटी पकाएगा कौन। लबदी रेंदी काबे विच मदीने विच जे हाथी न रहे ते मेंदी कौन सजाएगा। जे पैना ही न रहियां ते रिष्टियां नू कौन समझाएगा। तेरे आंगण विच रुण जुन दे कदे न वजदी। तेरे आंगण विच रुण जुन कदे न वजदी जे चोटे चोटे पैर न होंदे। लोरियां कौन सुननन्दा बलामा कौन लेंदा जे एंमा पैना दे रिष्टे नहीं होंदे। एक रोज मेरे नादा भी लिख दे। कोई मेरी भी लंबी उम्र दी दुवामा करदा पुद्थर जम्मन दी खाते रै शाई कोई मेरी सलामती लै सज़दा करदा। ए खुदा तोटे पत्थर होचलियां। है एह रखुदा हो थे पत्थर हो चल लिए हुत क्यों जन्मेह सी पुत्थर में क्यों हर वेले मुझवल कर दी मो अ हग्यों हर्वेले मुझवल कर दी सड़कां थे छोड़ गये तैंव मेरी हों सुनावां जिस्त थे मेरी ये हक न जताओ लोकों जिस्त मेरी है मेरी रहन देओ हक न जताओ लोकों कुछ ते असरार रहन देओ सरयाम न लुटवाओ लोकों सुने पंदा इल्म नहीं सुने पंदा इल्म नहीं राम्दी होवे यश्याम्दी मूर्ती कल्ली चंगी नहीं लगदी तरती तेरी अंबर तेरा हर चंगा मंदा तेरा मेरै रू मेरी जी दीवी रख ले मिननू बस थोड़ी जी इजलत बक्ष दे कौन सुनेगा कि नू सुनावा हर हां दा बिगाना हो चलियाए कि नू सुनावा कौन सुनेगा हर हादा बिगाना हो चल लियाए एखुदा तो ते पत्थर हो चल लियाए एक छोटी सी कवेता लेके आती हूं मैं हूँ ऐसी ही हूँ फिर वो जिम्तहान देती हूँ किसे कई है सुनाने को मगर आज एक सुनाती हूँ अजन्मी थी तो लड़ रही थी जन्मी हूँ तो बस इस्तमाल हो रही हूँ पिता पर आई तो जोधा बन गई पती पर आई तो सावित्तरी बन जाती हूँ गुनाह तूने किये तो मैं राधा बन गई वस्त्र तुमने उतारे तो मर्द कहलाए आचल जो मेरा खिसका तो मैं बदनाम हो गई लफ जो खुद का देखा तो ची खुट है तुम अस्तित्व के लड़ाई मेरी हर्माह खून बहाती हूँ पुरुश पता का तुम लहराते हो प्रसव दर्द मैं सहूं वंच तुम चलाते हो भूल गए हो तो याद दिला दू उपजे हो तुम मुझसे स्रजन हूँ मैं शुरुवात हूँ मैं हूँ ऐसी ही हूँ तुम मुझे क्यों बदलना चाहते हो क्यों मेरी उन्मुक्त सी हसी को बांधना चाहते हो क्यों मेरे हौसनों को कुचलना चाहते हो आधेपत्य अपना दिखाना चाहते हो क्यों मुझे हर बार छुकाना चाहते हो हर अलफाज खुद लिख के मुझे सवाल बनाना चाहते हो मैं हूं मुझे ऐसे ही रहने दो मैं ऐसी ही हूं मुझे ऐसा ही है एक मौसम है जो कभी खतम नहीं होता हुआ है कि सर्दी गर्मी वारिश की बाद कर रहे हैं एक मौसम है चुनाओं खा जो किसी न किसी वहां ने हर थोड़े दिन में प्रकट हो जाता है एक वोट छोटी सिकानता थोड़ी गहरी थोड़ी सच्चानियों को बयान करती हुए चलो एक हथ हक जता कराएं चलो एक हथ जता आएं मौसम है चुनाओं का एक वोट डालाएं बहुत मिन्नते कर रहा था तुहाई देता संभधान की हक है तुम्हारा मुझ पर पस एक बार जता आना सेवक हूं मैं आपका पस इस बार जता देना मासूम हो ये बात पता भी न चली मासूम हो ये बात पता भी न चली ईश मेरा अलाह में बट गया एक मा के दो लाल खड़े हैं रक्त रंजित प्रहार लिए एक मा के दो लाल खड़े हैं रक्त रंजित प्रहार लिए असमंजस में माटी किसको कैसे पहचानूं दो गजदूं या आग किसके हिस्से में डालूं तिलक लगाकर भेजा एक को दूजे को तावीज दिया, फिर मेरे घर एक घंडित सा शरीर दिया, वो जो कहता था मुझे जिता दो, वो जो कहता था मुझे जिता दो, एक बार फिर दर्वाजे आया, रख ले अम्मा, पैसे हैं कुछ तेरे लाल के सौदे में, चीखें, खबरें, सब दफन कर दो, भूल जा अपने ब्याहते रंग को, सफेद रंग पहना दे, उम्र पड़ी है रोने को, अभी तो एक हक जता आएं, एक बार फिर वोट डालाएं, चलो, एक बार फिर वोट डालाएं, जी, यह मौसम कभी नहीं खतम होता, शुरुआत मा से की थी, खतम भी, मा की एक कविता से करूंगी, हमें एसास ही नहीं होता, कि वो कितनी महत्वपूर्ण है हमारी जिंदगी में, क्योंकि वो तो हर जगा दिखती हैं, हम कभी सोच ही नहीं पाते कि उसकी क्या जरूरते हैं, एक छोटा सा विशार इसी विशे पर, छोटा सा विचार इसी विशे पर, मैं तेरी तस्वीर देख लेती हूं, ताकि मुझे याद रहे कि मैं तुम्हें याद करती हूं, मैं तेरी तस्वीर देख लेती हूं, ताकि मुझे याद रहे कि मैं तुझे याद करती हूं, तुझसे मिलने वाले सुखों को नहीं, मैं तुझे याद करती हूं, तुझसे मिलने वाले सुखों को नहीं, कुछ दर्द तुम्हारे भी थे, जख्म नए पुराने भी थे, कभी मेरी किसी बात पर तुम्हारा भी दिल तूटा होगा, कुछ कड़वे बोल, मेरी जुबन ने भी बोले होंगे, तुमने कोई हिसाब कभी रखा ही कहा, तुमने कभी कोई हिसाब कहा रखा, मेरी नादानियों को दर किनार रख छोड़ा, कोई चीज कभी मांगी ही नहीं, बिना कहे बस देती रही, कभी एहसास ही नहीं हुआ, कि तुम हो, क्योंकि तुम हर और चाही रही, तुम्हारे गहरे रंग की चूड़ी मुझे नापसंद थी चंचं बजुती पायल खलल पैदा करती थी तुम्हारे गहरे रंग की चूड़ी मुझे नापसंद थी चंचं करती पायल खलल पैदा करती थी आज वही सन्नाटा कानों को चुबता है आज वही सन्नाटा कानों को चुबता है उसी चंचंचन पुजी तरसता है एक बार फिर आजाओ एक बार फिर आजाओ कुछ देर को करीब बैठ जाओ बहुत कुछ है सुनने को बहुत कुछ है कहने को कहना चाहती हूं कि तुम मेरी जरूरत नहीं एहसास हो बेजुबान सा अनकहा सा इजहार हो कहना है कि तुम सबसे खुपसूरत हो मा तुम आज भी मेरी जरूरत हो मा तुम आज भी मेरी जरूरत हो दन्यवाद झाल